अनादि भरोसा चार दिन की जिंदगी और अनादि भरोसा जन्म के साथ लाए घाटे कदंदा भाई घाटे कदंदा વગેરે વિદ્યાપીઠ પરિપાટી અનુરૂપ જાળવ્યા તેમજ તેનું સંવર્ધન કર્યું.
देश विदेश ने गणित संस्थाओं तथा विद्वान हस्तियों ने जोड़े विद्यापीठ ने सांकळी देश अने दुनिया साथे गांधी विचार प्रधान शिक्षण नो तालमेल प्रसारित ए अमारू सद्भाग्य रह्यु छे के आ बधा ज स्मृति व्याख्यान माटे अमने घणा नामांकित विद्वानो विचारको समाजनायको कर्मशीलो मळ्या छे જેઓએ પોતપોતાના કાર્યક્ષેત્રમાં નોંધપાત્ર અને બહુમૂલ્ય પ્રદાન આપી સમાજને ઉન્નતિની રાહ ઉપર અગ્રેસર કર્યો છે. એક બાજુ રવિન્દ્ર વર્માથી શરૂ કરીને મોહન ધારિયા, અહંકભાઈ આર્યરત્ન, યુવાન ગાટુંગ, ચંદ્રશેખર ધર્માધિકારી, ડોક્ટર કરણસિંહ, એમ એસ સ્વામીનાથન, રાહુલ બજાજ, ડોક્ટર મશેલકર, રાજમોહન ગાંધી, લોર્ડ ભીખુભાઈ પારેખ, પ્રોફેસર સુધીર ચંદ્ર જેવા દિગ્ગજો કે જે સૌ સાથે રામદાસ ભાઈએ કોઈ ને કોઈ બાબતે સહકાર્ય કર્યું, એ લોકોએ ખાતીકળ વિષયો ઉપર માનનીય વ્યાખ્યાનો આપ્યા. તો બીજી બાજુ અશોક વાજપેયી, મૃણાલ પાંડે, યોગેન્દ્ર યાદવ, ન્યાયમૂર્તિ અખિલ કુરેશી જેવા વર્તમાનમાં સમાજને પોતપોતાના વિચાર કાર્યોથી પ્રભાવિત કરનાર સમાજ નાયકો કે જેઓએ રામદાસભાઈ સાથે વ્યક્તિગત રીતે કોઈ સહકાર્ય નથી કર્યું, તેઓએ પણ પોતપોતાના વિષયને સુંદર રીતે આ પ્રવચન દ્વારા ચર્ચ્યા. આ રીતે આટલી સુંદર વિચાર અંજલિઓથી આ સ્મૃતિ વ્યાખ્યાન માળા સુપુષ્ટ થઈ અને આ તમામ વક્તવ્યોને આપ સૌનો ઉમળકાભેર આવકાર મળ્યો એ બાબતનો અમને હાર્દિક આનંદ છે. આ વ્યાખ્યાન માળાની આગલી મૂલ્યવાન કડી તે આજનું વક્તવ્ય જેના વિદ્વાન અને બહુશ્રુત વક્તા છે આદરણીય પ્રોફેસર પુરુષોત્તમ અગ્રવાલ, જવાહરલાલ નેહરુ યુનિવર્સિટીમાંથી કબીર કી ભક્તિ કા સામાજિક અર્થ વિષય ઉપર વિદ્યા વાચસ્પતિની ઉપાધિ મેળવ્યા બાદ તેમણે રામજસ કોલેજ અને જેએનયુમાં અધ્યાપન કાર્ય કર્યું. દરમિયાન સંસ્કૃતિ, વર્ચસ્વ ઔર પ્રતિરોધ, તીસરા રૂખ, વિચાર કા આનંદ, શિવદાનસિંહ ચૌહાન, નીચ બ્રહ્મ વિચાર, કબીર, સાખી ઔર શબક, હિન્દી સરાય, અસ્ત્રાકાંત વાયા યેરેવાન, પદ્માવત એન્ડ એપિક લવ સ્ટોરી, અખત કહાની પ્રેમ કી, કબીર કી કવિતા ઔર ઉનકા સમય, કૌન હૈ ભારત માતા, ઇતિહાસ, સંસ્કૃતિ ઔર ભારત કી સંકલ્પના, હુ ઇઝ ભારત માતા જેવા પુસ્તકો ચેંક ચુઈ, ચૌરાહે પર કુતલા, પૈર ઘંટી, પાન પત્તી કી ગોઠ, ઉદાસી કા કોના જેવી વાર્તાઓ તથા નાકોહસ જેવી નવલકથાઓના લેખન તેમણે કર્યા અને આ સર્જનો ભાવકોમાં ખૂબ ચર્ચાયા અને ઊંચેરું સ્થાન પામ્યા. કોણ હે ભારત માતા અને તે જ વિષય વસ્તુ ઉપર અંગ્રેજીમાં લખાયેલું હુ ઇઝ ભારત માતા બંને પુસ્તકની પ્રસ્તાવના તેમણે અલગ લખી અને તે બંને સુંદર નિબંધો તરીકે પ્રબુદ્ધ વાચકોમાં ખૂબ આદર સાથે બહોળો સ્વીકાર પામી. સાથે સાથે પ્રાધ્યાપક પુરુષોત્તમ અગ્રવાલ ભક્તિ શૃંખલાના સંપાદકની જવાબદારી પણ નિભાવે છે. લેખન ઉપરાંત વાચનમાં પણ ઊંડો રસ ધરાવતા આજના સ્મૃતિ વ્યાખ્યાના વિદ્વાન વક્તાએ જુદા જુદા રસના વિષય ઉપર દેશ વિદેશમાં અર્થપૂર્ણ અને તલસ્પર્શી વ્યાખ્યાનો આપ્યા છે અને ભૌતિક ગોષ્ઠી અને ચર્ચાઓમાં ભાગ લીધો છે. તેઓ એનસીઆરટીની હિન્દી પાઠ્યપુસ્તક સમિતિના મુખ્ય સલાહકાર, જેએનયુના ભારતીય ભાષા કેન્દ્રના અધ્યક્ષ તથા યુપીએસસીના સભ્ય તરીકે પણ નોંધપાત્ર સેવા પ્રદાન કરી ચૂક્યા છે. વિદેશની પ્રતિષ્ઠિત યુનિવર્સિટીમાં વિઝિટિંગ પ્રોફેસર તરીકે અધ્યાપન કરી ચૂકેલા પ્રોફેસર અગ્રવાલ, દેવીશંકર અવસ્થી સન્માન, મુકુટધર પાંડે સન્માન, હજારી પ્રસાદ દ્વિવેદી પુરસ્કાર અને છેલ્લે પંડિત કમલાપતિ ત્રિપાઠી સન્માન દ્વારા નવાજાયા છે. આવા લગ્ન પ્રતિષ્ઠિત વિદ્વાન, સર્જક, ચિંતક અને સમાજસેવી પ્રાધ્યાપક પુરુષોત્તમ અગ્રવાલ આજે આપણને 23મા સ્મૃતિ વ્યાખ્યાનના વક્તા તરીકે સાંભળ્યા છે તેને અમે અમારું સદભાગ્ય લીધીએ છીએ. હું તેમને આજે સંસ્થા વતી તેમજ આપણા સહુ વતી આવકાર આપતા અત્યંત આનંદ અનુભવું છું. નવો પ્રકાશ પાડશે જે સમાજને કશુંક રચનાત્મક, કશુંક સમાવેશી કરવા બોધ આપશે. અમારું સૌભાગ્ય છે કે મુરબ્બી રઘુવીરભાઈએ આજની આ સભાનું અધ્યક્ષ સ્થાન શોભાવવાની અમારી વિનંતી સ્વીકારી. અમૃતાનવલ કથાના લેખન સર્જન માટે મહાપ્રતિષ્ઠિત જ્ઞાનપીઠ એવોર્ડ તેમજ અન્ય કાંઈ કેટલાય પુરસ્કારો ઇકરામો મેળવનાર આ ગુજરાતી સપૂતને માત્ર આ સભા જ નહીં પણ સમગ્ર દેશ પ્રદેશ ખૂબ ઓળખે છે. તેમના વિપુલ લેખન, વક્તવ્ય, ચિંતન, ચર્ચાઓ સહુદિશ જાણીતા છે. પણ દાંત માંગી લે તે એ વાત છે કે આ વયે પણ તેઓ પોતાના ગામની માટી સાથે જોડાયેલા છે, પોતાની ખેતીવાડી ઘરે સંભાળે છે અને વધુમાં ગામ સંચાલનમાં રસ લઈ દોરવણી આપે છે.
રામલાલ ભાઈના જન્મદિવસે અમારા દ્વારા આયોજાતી અન્ય વ્યાખ્યાન શ્રેણીમાં એમણે એ ગામની વાત ઉપર એક વિચાર પ્રેરક વક્તવ્ય આપ્યું. હું ભારતીય સમુદાય શિક્ષણ સંઘ વતી મુરબ્બી રઘુવીરભાઈને પણ સાદર આવકાર આપું છું. હવે હું મંદાબેનને મહેમાનોનું સ્વાગત કરવા વિનંતી કરું. સ્વર્ગસ્થ કાંતિભાઈ પટેલે દોરેલા નવજીવન પ્રકાશનના સૌજન્યથી દર વર્ષે આ વક્તવ્યના વક્તા માટે ઉપલબ્ધ કરાતા આ ચિત્રની અનોખી વિશેષતા એ છે કે આ ગાંધીજીનું એકમાત્ર ચિત્ર છે જેના ઉપર ગાંધીજીના હસ્તાક્ષર હોય. હવે હું મંદાબેનને વિનંતી કરીશ કે તેઓ મુરબ્બી રઘુવીરભાઈ ચૌધરીનું સ્વાગત કરે અને સાથે જ પ્રાધ્યાપક પુરુષોત્તમભાઈ અગ્રવાલ દ્વારા લિખિત ચાર પુસ્તકો પદ્માવત એન એપિક લવ સ્ટોરી, અકત કહાની પ્રેમ કી કબીર કી કવિતાઓ ઉનકા સમય, કૌન હૈ ભારત માતા, ઇતિહાસ સંસ્કૃતિ ઓર ભારત કી સંકલ્પના, હિન્દી સરાય અસ્ત્રાખાન વાયા યરેવાન પુસ્તકો સંસ્થા વતી તેમને શુભેચ્છા સહિત અર્પિત કરે. હવે હું પ્રાધ્યાપક પુરુષોત્તમ અગ્રવાલને વિનંતી કરીશ કે આજનું વ્યાખ્યાન શિક્ષા સે સંબંધિત સમકાલીન સમસ્યાઓ સ્થિતિઓ સે સંબંધિત તો સૂચિ દેખતી હોય પર મુજે અટપટા લગને લગા કે મેં યે વિષય ક્યો ચુન લિયા ઇસ વ્યાખ્યાન કે લિયે. લેકિન ઇસકા કારણ થા, કારણ યે થા કે જૈસા માણી ભાઈ ને સંકેત કિયા ઓર પ્રશ્ન થા, વો તાજુબ ભી હો સકતા હૈ કે યે વ્યક્તિ કબીર પર બોલે તો સમજ મેં આતા હૈ, સાંપ્રદાયિકતા પર બોલે તો સમજ મેં આતા હૈ, ગાંધીજી ઓર ધર્મ પર બોલે તો ભી સમજ મેં આતા હૈ, મહાભારત તો મહાભારત એક તરહ સે હૈ જી મેં સીક્રેટ લવ ફોર લાસ્ટ 20 યર્સ. મહાભારત પર 2003 से पढ़ता सोचता रहा हूँ. लेकिन एक तो ये कि लिखने का समय नहीं मिल पाया, दूसरे सच ये है लिखने की हिम्मत जुटाना मुश्किल था. लेकिन अब वो हिम्मत थोड़ी बहुत जुटी है और मैंने तय किया कि इस महत्वपूर्ण व्याख्यान को मैं एक बहाना बनाऊँ महाभारत पर सोचे हुए को थोड़ा व्यवस्थित रूप देने. ये व्याख्यान एक तरह से और मैं इसके लिए आप लोगों का एक बार फिर से आभारी हूँ रघुवीर भाई. ये व्याख्यान एक तरह से महाभारत पर आने वाली मेरी पुस्तक का पहला अध्याय तो, और ये व्याख्यान जिन व्यक्ति की स्मृति में दिया जा रहा है उनके बारे में जो थोड़ा बहुत मैंने जाना उससे मैं चकित हुआ, क्योंकि एक व्यक्ति इतनी उम्र हासिल कर लेने के बाद बाकायदा चांद पर जाने की इच्छा व्यक्त करे, संभावित चंद्र यात्रियों में अपना नाम रजिस्टर कराए, ये मेरे लिए मतलब प्रेरणा की. आप देखिए मेरी जो हालत है, मैं तो खड़े होकर बोलना पसंद नहीं करता और रामलाल भाई जो है चांद पर जाने के सपने देख रहे थे. तो ऐसी ऊर्जा, ऐसा उत्साह, और ये बहुत स्वाभाविक था कि वो एक तरह से गांधी बियॉन्ड गांधी. यानी मुझे इस पर विनोबा जी का एक बहुत मार्मिक कथन याद आता है कि हम गांधी जी के भेदिया न बने, और फिर विनोबा जी उसको स्पष्ट करते हैं कि भेदिया का अर्थ होता है कि जैसे वो पुरोहित होते हैं कि कुछ मंत्र सुन लिए, रख लिए, उनको लगातार जैसे का तैसा दोहराते जा रहे हैं. तो विनोबा ने कहा कि गांधी के भेदिया बनने से कोई फायदा नहीं, हम गांधी जी को इस रूप में देखें कि एक विचार मिला, उसको हम अपने समय के अनुकूल, अपनी नैतिक चिंताओं के अनुकूल किस तरह और कितना विकसित कर सकते हैं. तो मुझे लगा कि ये जो गांधी बियॉन्ड गांधी की बात मैंने जानी रामलाल भाई के बारे में, और उससे मुझे वो एवलिन टॉफलर की मशहूर जो किताब है द थर्ड वेव, उसके एक अध्याय का भी शीर्षक याद आ गया, और वो किताब आपको याद होगा 17 में छपी थी गांधी विद सैटेलाइट्स. तो उन्होंने एक ऐसे समाज की कल्पना की है जिसमें सैटेलाइट के जरिए जो आज उमी रहा है आप एक दूसरे से जुड़ेंगे और जो ओवर सेंट्रलाइज स्टेट है उसका रोल कम से कम होता चला जाएगा. हालांकि जाहिर है ऐसा हुआ कुछ नहीं है, उल्टे सेंट्रलाइज स्टेट का रोल और भयानक हो गया है. अब आपकी स्थिति यह है कि आपके कदम कदम पर, आपके हंसने रोने पर स्टेट की जगह है.
और स्टेट की नहीं लिखाए तो पार्टी की नहीं लिखाए, वो एक अलग मसला है। लेकिन रोचक है गांधी के सेंटेंस। तो प्रोफेसर पारेख की स्मृति में आयोजित इस व्याख्यान के लिए और आज जो हमारे समय की स्थिति के केवल भारत की नहीं बल्कि दुनिया भर की, उसमें मुझे लगा कि धर्म का आश्रय क्या है, धर्म का क्या अर्थ हो सकता है, क्या अनर्थ हो सकता है, इस पर थोड़ा विचार किया जाए। और इस विचार के प्रस्थान के तौर पर अपनी सीमित जानकारी में मुझे महाभारत से बेहतर कोई टेक्स्ट दिखा। दोस्तों मुझे बात महाभारत पर करनी है लेकिन मैं आरंभ भागवत से करना चाहता हूँ। भागवत के एकदम आरंभ में, भागवत के आरंभ में भागवत की रचना का कारण बताया गया है। व्यास बहुत दुखी है, बहुत संतप्त है और नारद उनसे पूछते हैं कि आप क्यों इतने परेशान हैं, आपने तो इतना महान ग्रंथ रच दिया है और महाभारत रच दिया है, फिर आप क्यों दुखी हैं। व्यास कहते हैं कि हाँ वो सब है, मैंने बहुत महत्वपूर्ण रचना रच दी है ऐसा आप कह रहे हैं, लेकिन फिर भी मैं संतप्त, मुझे संतोष नहीं है, अच्छा नहीं महसूस कर रहा। नारद जो उत्तर देते हैं कि जो निदान करते हैं व्यास की समस्या का, वो सचमुच बहुत विचार होते हैं। वो कहते हैं कि आपने रचना तो की लेकिन जाने अनजाने आपने जोगोपसित को धर्म के रूप में स्थापित किया, आपका अभिप्राय जो भी रहा हो लेकिन आपका जो चित्रण, आपने ये मान लिया कि आप उपदेश देंगे और लोग समझ जाएंगे कि हिंसा बुरी चीज है, वैर बुरी चीज है, लेकिन जिस तरह का चित्रण आपने किया है उससे उन चीजों का महिमा मंडन हुआ, क्षमा करेंगे कहने के लिए आपने जोगोपसित को धर्म के रूप में स्थापित किया। तब उपाय क्या है? तो उपाय ये है कि आप कृष्ण की कथा कहें, कृष्ण के प्रेम की कथा कहें। आपने महाभारत में कृष्ण की नीतिज्ञता की, उनकी कूटनीति की, उनके पराक्रम की कथा कही है, लेकिन अब आप उनके प्रेम की कथा कहें। और इस तरह परंपरा में माना जाता है कि भागवत की रचना होगी। ऐतिहासिक रूप से हम जानते हैं कि महाभारत और पुरानी कथा है और उसके वर्तमान लिखित रूप के बारे में विद्वानों का मानना है कि ये तीसरी सदी ईसा पूर्व से लेकर तीसरी सदी ईसा बाद तक संपादित हो चुका था, वर्तमान रूप ले चुका था। हालांकि इसमें बाद में भी कुछ जोड़ी गई चीजें प्रक्षेप किए गए हैं। प्रोफेसर सोमशंकर का कहना तो यह है कि 11वीं सदी तक महाभारत में चीजें जोड़ी जाती हैं और भागवत का रचनाकाल 9वीं-10वीं सदी का माना जाता है। तो ये तो वही एक ऐतिहासिक आधुनिक दृष्टि की बात, लेकिन हिंदू परंपरा के लिहाज से अगर देखें तो सारी रचनाएं व्यास की, एक ही व्यक्ति। और यहां ध्यान दें कि आज तक व्यास शब्द का प्रयोग एक परंपरा के लिए ही है। जब कोई कथावाचन होता है तो वहां जो उस आसन पर बैठता है उस आसन को व्यास की कथावाचक को कथा व्यास कहा जाता है। यानी एक व्यक्ति की रचना ने यह कहकर परंपरा असल में उस एक लेखन की, उस चिंतन की निरंतरता और प्रभाव मानता को लेखन करता है। आज ही मानने की जरूरत नहीं है कि एक ही व्यक्ति ने इतनी बड़ी रचना कर दी, एक ही व्यक्ति हजारों साल तक जीवित रहा है, ऐसा कुछ नहीं। निश्चित रूप से बहुत सारे लोग रहे होंगे, बहुत सारे वो रहे होंगे, लेकिन सबने जैसे अपनी प्रतिभा, अपना काव्यात्मक योगदान, अपने व्यक्तित्व को तिरोहित करते हुए व्यास नामक संज्ञा में अंतर्भुक्त कर दिया और इस तरह व्यास की रचना। मैं इसको भागवत के आरंभ की कथा को परंपरा द्वारा आत्मनिरीक्षण और आत्मालोचन का प्रमाण, उस परंपरा ने यह महसूस किया कि महाभारत जैसी रचना उसका जो अपेक्षित प्रभाव है वो नहीं पड़ता संभव है, उसका उल्टा प्रभाव है। और इसलिए प्रेम को सेलिब्रेट करना चाहिए, पराक्रम को और युद्ध को सेलिब्रेट किया गया ठीक है, वो भी जरूरी है, लेकिन जरूरत है प्रेम को सेलिब्रेट करने की। और इसलिए नारद ने व्यास से कहा कि आपने जाने अनजाने जुगुप्सित को धर्म की तरह स्थापित कर दिया है और इसलिए अब जरूरी है कि आप प्रेम की कथा कहें, कृष्ण की कथा कहें। हम सब जानते हैं कि महाभारत के अंत में जो चार श्लोक हैं जिन्हें भारत सावित्री कहा जाता है और सावित्री का अर्थ होता है किरण, सूर्य की पुत्री किरण, तो वो चार श्लोक एक तरह से महाभारत पर रोशनी डालने वाली किरण है। और उन्हीं में एक श्लोक है जहां से मैंने व्याख्यान का शीर्षक किया है, ऊर्ध्व भाव विरोमेश्य न कश्चित् श्रुणोति मे
धर्मात अर्थ कामा अचानक मैं पांव उठाकर कहता रहा हूं लेकिन कोई मेरी सुनता नहीं। और मैं कह ही रहा हूं कि अर्थ काम तमाम सारे जो पुरुषार्थ हैं जो जीवन की महत्वपूर्ण उपलब्धियां हो सकती हैं वो सब धर्म से ही सकते हैं, आप धर्म का पालन क्यों नहीं? मैं ये कहता रहा हूं और कोई सुनने वाला कोई मेरे पास सुनता। तो व्यास की ये जो वेदना है ये भागवत महाभारत के अंत की वेदना भागवत का आरंभ कंटिन्यूटी बनती है। इसीलिए मैंने अपनी बात भागवत से आरंभ की। हम सब जानते हैं महाभारत के बारे में, खुद महाभारत में कहा गया है कि हर चीज हर तरह का विमर्श आपको यहाँ मिलेगा। बाद में एक लोकोक्ति है, प्रचलित लोकोक्ति है, बहुत प्रसिद्ध, यन्ना भारते तन्ना भारते, जो महाभारत में नहीं है वो भारत नामक देश में। जैसे पारंपरिक रूप से ही भारत देश के संबंध में एक एनसाइक्लोपीडिया माना गया है और उसके अंदर दी गई सूचनाएं कुछ सूचनाएं आज तक प्रमाणित मानी जाती है। तो एक एनसाइक्लोपीडिक वर्क है। विद्वानों ने अनुमान लगाया है कि संभवतः मूल रचना मुश्किल से 8,000 श्लोकों की थी, फिर किसी समय 22,000 हुई, उसके बाद आज की स्थिति में महाभारत जो उपलब्ध है हमें उसमें 1,00,000 से अधिक, जबकि मूल कथा हम जानते हैं पाणिनि के और इस तरह के उद्धरणों के आधार पर कि मूल कथा बहुत पहले से प्रचलित थी, उसको फिर ये विस्तार सूत लोग गाते थे या जो भी होता था, उसके बाद ये विस्तार होते होते निरंतर विस्तार होता चला गया और वो कथा आखिरकार जाके 1,00,000 श्लोकों तक। और आप देखें महाभारत में सारा विमर्श सारी चिंता मूलते हैं कि धर्म क्या है। महाभारत अगर एनसाइक्लोपीडिया है तो वो इसी कारण है कि वो धर्म संबंधी चिंतन का एक तरह से, बाकी चीजें उसके साथ साथ। और जब वो चिंतन का विश्वकोश है तो जिस भी समय रचा गया है वो या उसका जो भी अंश जब भी रचा गया है वह एक निरंतर इतिहास बोध आप ना भी कहें तो जातीय स्मृति का एक बहुत गहरा। महाभारत का कोई भी अंश उठा लीजिए, कोई व्यक्ति किसी विद्वान के पास जाता है, किसी बुजुर्ग के पास जाता है और जिज्ञासा सामने रखता है, मान लीजिए युधिष्ठिर भीष्म के पास जाते हैं या विदुर के पास जाते हैं या कोई भी किसी के पास जाता है, तो जो उत्तर है जो समाधान है वो लगभग अनिवार्यतः इस कथन से आरंभ होता है कि अत्र अपि उदाहरणंति इतिहासं पुरातनम्। इतिहास में भी, प्राचीन इतिहास में भी इसके उदाहरण मिलते हैं। वनवास के दौरान कृष्ण और पांडवों के दुख और चिंता को दूर करने के लिए तमाम उदाहरण जो दिए जाते हैं उनमें से राम उपाख्यान दिए, नंद दमयंती का उपाख्यान दिए, द्रौपदी जब पूछती हैं कि मुझे अपराधी माना जाता है, मैंने क्या किया और मेरा क्या होगा, तो तुम वैसी ही तेजस्वी होगी और उसी तरह स्मृत की जाओगी जैसे सावित्री की है। और फिर मां सावित्री की कथा आरंभ हुई। तो हर प्रश्न का उत्तर एक सैद्धांतिक धरातल पर, एक नैतिक फ्रेम में, लेकिन इतिहास के उदाहरणों पर। अर्थ अपि उदाहरण थी इतिहास हम पुरातन, इस मामले में एक उदाहरण प्राचीन इतिहास। मेरे मन में जिज्ञासा रही है दोस्तों, एक तो हम सब जानते ही हैं कम से कम अभी तक ये स्थिति अभी खुली की भगवान जाने, रामानुजन का जो वाक्य है वो 100% सच है कम से कम अभी तक सौभाग्य से, कि हिंदुस्तान में कोई भी व्यक्ति रामायण और महाभारत पहली बार नहीं सुनता, इट्स ऑलवेज अ सेकंड है। कोई भारतीय, रामानुजन का बहुत प्रसिद्ध वाक्य है कि कोई भारतीय रामायण और महाभारत की कथा पहली बार नहीं सुनता, एक तरह से हम लोग मां के पेट से सुनते आए, आसपास हमारे और हमारे मुहावरे का हिस्सा है। तो रामायण भी बहुत महत्वपूर्ण कथा है, रामायण तो मर्यादा पुरुषोत्तम की कथा है, उसको इतना विस्तार क्यों नहीं दिया है, उसे क्यों नहीं धर्म और इतिहास पर विमर्श का और उस तरह की सारी परंपरागत ज्ञान का बोध का संकलन बनाया गया, इसका क्या कारण? तब मुझे लगा दोस्तों इस पर लगातार सोचते हुए एक समाधान पर मैं पहुंचा हूं कि महाभारत की विशेषता यह है कि उसमें जो युद्धरत पक्ष है उनमें से कोई भी सांस्कृतिक या सामाजिक रूप से अन्य नहीं,
कोई अदर नहीं, दुर्योधन राक्षस नहीं, कौरव असुर नहीं, पांडव देवता नहीं, ये देवासुर संग्राम नहीं, ये मनुष्यों और राक्षसों के बीच का संग्राम नहीं, ये चचेरे भाइयों के बीच का संग्राम, एक ही वंश का संग्राम। अगर महाभारत के पूरे प्रसंगों को याद करें तो और भी मार्मिक है कि ये संग्राम असल में व्यास की अपनी संततियों के बीच का, जिसकी कथा लिखने के लिए आप कहिए कि निर्वास में याद करता, खुद व्यास की ही संततियों के बीच का ये संग्राम। और महाभारत के किसी भी चरित्र को आप पूरी तरह अच्छा और पूरी तरह बुरा नहीं, इस लिहाज से महाभारत एक विवाद के बने, कोई चरित्र ऐसा नहीं है जिसके बारे में यह कहा जा सके कि सर्वथा निर्दोष है, और कोई चरित्र ऐसा नहीं है जिसके बारे में यह कहा जा सके कि ये दोषों की खान। हम सब दुर्योधन को एक खल चरित्र रूप में याद करने की हमें ट्रेनिंग है, लेकिन मित्रता के निर्वहन में दुर्योधन से बेहतर कोई व्यक्ति मुझे तो नहीं। कर्ण को सूत कहकर अपमानित किया गया, कर्ण को प्रतियोगिता में हिस्सा नहीं लेने दिया, द्रौपदी ने स्वयंवर से कर्ण को निकलवा दिया, दुर्योधन ने कर्ण को पित्र माना और अंत तक उसको निभाया, कर्ण ने दुर्योधन को मित्र माना और अंत तक उसको निभाया, और कुंती से बहुत दोटू शब्दों में कहा कि आज आप मुझे बताने आ रही है कि मैं आपका बेटा हूं, कारण मातेश्वरी में जानता हूं, आप कोई प्रेम और प्रसन्नता के कारण नहीं आते, इसलिए मैं दुर्योधन का साथ नहीं छोड़ सकता। कृष्ण से कर्ण ने कहा कि मैं दुर्योधन का साथ नहीं छोड़ सकता, किसी उस पर नहीं छोड़ सकता, मित्रता का ऐसा उदाहरण कहां इस तरह की। तो दुर्योधन पूरी तरह का चरित्र नहीं, बल्कि जब कृष्ण जो है पांडवों का शांति और संधि का संदेश लेकर उसके पास जाते हैं, तो वो पूरे गर्व के साथ और उचित गर्व के साथ कहता है कि मैं क्यों राज हूं, मैं अच्छा राजा हूं, मेरी प्रजा मुझसे प्रसन्न है, मेरे सामंत मुझसे प्रसन्न, कोई अत्याचारी राजा नहीं, और मैंने तो क्षत्रिय धर्म का पालन करते हुए राजपाट, पांडव युद्ध में हारे हैं युद्ध में जीत जाए, ये क्या फिजूल की गिनती गिनती कर रहे हैं, पांच गांव दे दो, दे दो, मैं भी दे दो। लेकिन एक अन्य प्रसंग में वही दुर्योधन ये कहता है, जाना में धर्मम ना चा में प्रवृत्ति, जाना में अधर्मम ना चा में निवृत्ति, मैं धर्म जानता हूं लेकिन मेरी प्रवृत्ति हो, अधर्म जानता हूं मेरी प्रवृत्ति हो, कोई चरित्र ऐसा नहीं। आप जानते हैं श्री कृष्ण परम ब्रह्म परमेश्वर पूर्ण अवतार, मित्रों 1952 में एक जर्मन नाटककार राल्फ होसूत ने एक नाटक लिखा था डेप्यूटी, और वो नाटक है हिटलर के उदय में रोमन कैथोलिक चर्च की संदिग्ध भूमिका को। आप जानते हैं कि रोमन कैथोलिक चर्च की परंपरा में पोप को द डेप्यूटी ऑफ गॉड कहा जाता है, तो वो नाटक इसी पर है कि डेप्यूटी ऑफ गॉड की भूमिका कितनी गड़बड़ थी नाजी जर्मनी के उदय। और उस नाटक में एक जगह एक पात्र कहता है, Even God does not stand outside. अगर आप महाभारत में कृष्ण को देखें तो even God cannot escape the curse of Krishna. द्रौपदी कहती है कि तुम जितना कर सकते थे उतना तुमने किया, इसलिए जो हालत मेरे वंश की हुई है वही तुम्हारे वंश की। और कृष्ण पलट के उत्तर देते हैं कि ठीक है मैं आपका श्राप स्वीकार करूंगा, लेकिन ये मत भूलिए कि आप भी जितना कर सकती थी उतना आपने किया, आपने ना अपने पति को रोका ना अपने पुत्र को, सो नो वन कैन एस्केप मॉरल रेस्पॉन्सिबिलिटी। कोई पूरी तरह अच्छा नहीं है, कोई पूरी तरह बुरा नहीं है, और किसी के बारे में आप ये नहीं कह सकते कि वो अपने हक की लड़ाई लड़ रही है। हक इंसिडेंटली अरबी में सत्य को कहते हैं, लिटरली हक का मीनिंग होता है सत्य, द ट्रुथ। तो कोई पात्र ऐसा नहीं है जो हक की सत्य की या धर्म की लड़ाई अपने ढंग से ना लड़े, और इसलिए मुझे लगा कि परंपरा ने ये बहुत रोचक और विवेकपूर्ण निर्णय किया कि इस युद्ध को धर्म और अधर्म के बारे में विवेचन का एक माध्यम, और इसीलिए 8,000 श्लोकों की रचना देखते देखते लाख श्लोकों की हमें जाहिर है कि याद रखना चाहिए इस
सुसंस्कृत ऑडियंस के सामने ये याद दिलाने की जरूरत नहीं है कि भारतीय परंपरा में चाहे वो वैदिक परंपरा हो, चाहे बौद्ध परंपरा हो, जैन परंपरा हो, धर्म शब्द आस्था तंत्र के लिए प्रयुक्त है। महाभारत की चिंता आस्थाओं की नहीं, आपकी आस्था कोई भी हो सकती है। आप इस देव में आस्था रख सकते हैं, उस देव में आस्था रख सकते हैं, कोई फर्क नहीं। धम्म पद में भी भगवान बुद्ध जब कहते हैं कि मन सभी धर्मों का राजा है, तो हम उनका आश्रय धर्म का किसी आस्था तंत्र या किसी खास संप्रदाय या मजहब से नहीं, प्रकृति। उसका हिंदी और अंग्रेजी में अनुवाद भी प्रकृति और टेंडेंसी किया गया थी कि मन सभी धर्मों का, सभी प्रवृत्तियों का राजा है। तो प्रवृत्ति, प्रकृति और इसी से दूसरा मीनिंग निकलता है सामाजिक अनुपात, इसी से अगला मीनिंग निकलता है नैतिक नियम। मूल वही है धर्म, और हम अपने रोजमर्रा के जीवन में भी इस प्रयोग से वाकिफ हैं। जब हम कहते हैं कि पानी का धर्म कहना है, जब हम कहते हैं आग का धर्म जलाना है, तो हम स्वभाव या प्रवृत्ति की बात, और उसी से हम एक नैतिक अर्थ निकालते हैं। यह अध्यापक का धर्म पढ़ाना है, छात्र का धर्म गंभीरता से पढ़ना है आदि। तो धर्म विभिन्न प्रकार के हो सकते हैं, विभिन्न संदर्भों में विभिन्न प्रकार के सिस्टम, विभिन्न प्रकार की ड्यूटीज, लेकिन कुछ यूनिवर्सल भी होना चाहिए। एक अध्यापक का धर्म पढ़ाना है, एक छात्र का धर्म पढ़ना है, लेकिन बतौर मनुष्य के कुछ यूनिवर्सल है। और अगर वो यूनिवर्सल है तो विभिन्न संदर्भों में उसका व्यवहार कैसे हो, उसका संतान कैसे हो। महाभारत की सारी चिंता यही है, महाभारत के मूल में चिंता यही है। और ये आप देखें कि जब शांति पर्व में सारा युद्ध हो चुका है और सब कुछ हो चुका है और युधिष्ठिर का विलाप पड़ गई, युधिष्ठिर जिस तरह विलाप करते हैं उस महान युद्ध की समाप्ति पर, वो इतना नाटकीय है, इतना मार्मिक है, हस्तिनापुर में एक घर ऐसा नहीं बचा है जिसमें कोई एबल बॉडीड यंग मैन मौजूद, एक घर ऐसा नहीं बचा है जिसे युवाओं के संताप की आवाजें ना। इस राज्य के लिए हम भाई कुत्तों की तरह है, और इसलिए मेरी अब इसमें कोई रुचि नहीं रह गई है। मैं तो कहीं चला जाऊंगा, या अगर नहीं भी गया तो जब घरों से धुआं उठना बंद हो जाता है तब भिक्षा मांगने निकलूंगा और कुछ भिक्षा लेकर के अपना जीवन यापन करूंगा। घरों से धुआं उठना बंद हो जाता है तात्कालिक स्पष्ट है कि मैं अपना किसी को ऊतक दिखाऊंगा। ऐसे संताप और विलाप से युधिष्ठिर को निकालने के लिए सब लोग प्रयत्न करते हैं, भाई समझाते हैं, पत्नी समझाती है, तमाम लोग समझाते हैं, कृष्ण समझाते हैं, स्वयं व्यास समझाते हैं, और अंततः उनसे कहा जाता है, मान लेते हैं सिंहासन पर बैठ जाते हैं आधे मंत्र, लेकिन फिर उनसे कहा जाता है कि आप चलें और भीष्म से उपदेश प्राप्त करें। और हम सब जानते हैं कि भीष्म, हम उसको वरदान मानते हैं, लेकिन ये भी एक, आप चाहें तो इसे वरदान कहें, चाहें तो जो भी कहें, भीष्म अमर नहीं, लेकिन चाहते तो अमर हो सकते, उन्होंने अमर ना होना चाहिए। अमरता के मुंह में जब हम पढ़ते हैं इस तरह की अमरता के, तो महाभारत हमारे सामने तो विपरीत उदाहरण लगता है। महाभारत में अमर है अश्वत्थामा, वेदना और अपमान अभी तक भुगता हुआ, जो अमर हो सकते थे उन्होंने यथा समय महाप्रयाण करना उचित समझा, अमर होने का चुनाव, लेकिन उनको दीक्षा मिलती हुआ करता, वो चाहते तो आज तक के भी। तो ऐसे व्यक्ति के सामने जब ये सवाल रखे जाते हैं, उसके पीछे की पृष्ठभूमि आप देखिए, राज्यसभा प्रसंग में जब द्रौपदी को अपमानित किया जाता है, तो द्रौपदी के मुंह से कभी ने कहलवाया कि ना सा सभा यत्र न संति वृद्धा, ना तेना वृद्धा ये न वदन्ति धर्म, ना सौ धर्मो यत्र न सत्यम अस्ति, ना तत् सत्यम यच्छलेन अनुयुक्तः। वो सभा सभा नहीं है जहां बुजुर्ग, और वो बुजुर्ग बुजुर्ग नहीं है
जो धर्म की बात न हो। सीधी चुनौती है भीष्म को, द्रोणाचार्य को, कृपाचार्य को, तमाम बुजुर्गों को, और वो धर्म धर्म नहीं है जो सत्य पर आधारित हो, और वो सत्य सत्य नहीं है जो छल से अनुरूप, जिसमें छल की मिलाओ। कैसे आप कहेंगे कि क्या है? और भीष्म उस समय कोई जवाब नहीं दे पाते द्रौपदी की बातों का, केवल ये कहकर रह जाते हैं कि धर्म की गति बहुत सूक्ष्म है और तुम्हारे पति युधिष्ठिर स्वयं धर्मराज माने जाते हैं, तो उन्होंने जो फैसला किया है वो धर्मानुकूल ही होगा। ही कैन नॉट कमिट हिमसेल्फ। भीष्म जैसे धर्म ज्ञान महान तपस्वी, जैसे वो भी उस समय कोई उत्तर नहीं। यक्ष प्रश्न याद कीजिए, वहां बहुत व्यवहारिक परिभाषा धर्म की गई है युधिष्ठिर के द्वारा, और वो आप उसको देखें कि तर्क से कोई बात बनती नहीं है, एक सीमा के बाद तर्क व्यर्थ हो जाता है। श्रुतियों में वैदिक मामले में खुद मत वैभिन्न है, कोई एक ऋषि ऐसा नहीं है जिसके मत को सब प्रमाणित मानते हैं। इसलिए धर्मस्य तत्वम निहितम वाया महाजनो ये गता सत्य, जैसे बड़े लोग करें ऐसे हमको करना चाहिए, उस रास्ते चलना चाहिए। ये बड़ा व्यवहारिक रोजमर्रा का, बहुत ज्यादा आपको सोचना ना पड़े या आपके सोचने की सामर्थ्य ना हो, उन लोगों के लिए रास्ता की कि महाजनों ये गता सफल। और मित्रों हम इस पर भी ध्यान दें कि ये जिन्हें महाजन कहा गया है वहाँ, इन्हें समाज का नेतृत्व तो बहुत देख, राजनीतिक, सैनिक, नैतिक, उनके ऊपर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी भी इस कथन से आया है। ये एलीट का जैसा व्यवहार होगा वैसा करोड़पति लोग, सफल लोग, ताकतवर लोग जिस तरह के कपड़े पहनते हैं, धीरे धीरे हम जैसे साधारण लोग भी वैसे पहनने की कोशिश करते हैं। असली हम लोग ब्रांडेड क्लोथ नहीं पहन सकते। अभी एक फिल्म आई थी पिछले कुछ दिन पहले, बहुत मजेदार उसमें प्रसंग था, उस दिन क्या 10-12 साल हुआ इरफान की फिल्म थी, कि सब्यसाची का असली नकली है, क्योंकि सब्यसाची का असली नकला तो लाखों का होता है। अब दिल्ली की मिडिल क्लास फैमिली को अपने परिवार में जो शादी है तो लड़की को सब्यसाची का लहंगा पहनना है, तो कहता है बहन जी ये सब्यसाची का असली डुप्लीकेट है, इससे सस्ता और नहीं मिलेगा सब्यसाची का, तो इस सब्यसाची का असली डुप्लीकेट। सब्यसाची पहनने की औकात चाहते थे आपकी, तो आप बोलेंगे चाहिए डुप्लीकेट, तो जैसा स्पेशन करेंगे वैसा। गीता में बात एक तरह से फिर से कही गई है, यदि आज प्रति श्रेष्ठ जन आप तर्ज नहीं होता, बड़े लोग जैसा व्यवहार करते हैं वैसा दूसरे तो वहां चलो ये गता सफल। लेकिन ये बड़ा व्यवहारिक प्रैग्मेटिक उत्तर तो है, ये फिलोसफी का उत्तर है। धर्म है, और ध्यान देने की चीज ये है कि एकदम आरंभ में महाभारत धर्म क्या है, धर्म के क्या लक्षण है, ये सब बताता है। साथ में ये बताता है, और ये बहुत स्वाभाविक है, कि अधर्म क्या है, अधर्म की उत्पत्ति क्या हो, कैसे हो। तो जाहिर है कि जो कुछ धर्म के विरुद्ध है वो अधर्म है, ये तो स्पष्ट ही है। सत्य भाषण यदि धर्म है तो सत्य भाषण अधर्म है, ये तो स्पष्ट है। हालांकि आगे चलकर सत्य भाषण से याद आया, विस्तार से आजकल की मैनेजमेंट की भाषा में अगर कहें तो केस स्टडी के तौर पर भीष्म अपने डिस्कोर्स में उदाहरण देते हैं कि ऐसी ऐसी स्थितियों में सत्य भाषण अधर्म। कोई बेचारा अपने प्राण बचाने को भाग रहा हो और आप उसके बंधे को बता दें कि इधर से गया है, ये धर्म नहीं। या मैकेनिकली सत्य बोल देना धर्म नहीं। लेकिन आरंभ में, एकदम आरंभ में अधर्म की उत्पत्ति कैसे हुई, ये बात जितनी प्रासंगिक तब थी उससे कई गुना अधिक प्रासंगिक आज 21वीं सदी। अधर्म की उत्पत्ति के सिलसिले में महाभारत कहता है कि प्रजा नाम अन्य कामा नाम अन्यो अन्य परिक्षणा अधर्म तत्र संजाता सर्वभूत विनाश। जब ऐसी स्थिति हो गई कि लोग भूख के कारण जैसे एक दूसरे को खाने पर उतार हुए, यानी इतना अभाव, इतना अन्याय, ऐसी भयानक स्थिति, तब सब कुछ का विनाश करने वाले अधर्म का, ऐसी स्थितियों में अधर्म का जन्म, जहां न्याय नहीं है, जहां एक सामाजिक संवेदनशीलता नहीं है, वहां सब कुछ को विनष्ट करने वाले अधर्म का जन्म।
लेकिन खैर, तो अब ये सवाल है कि धर्म है किस तरह हम धर्म को देखें। जैसा मैंने आपसे कहा कि तो एक तो प्रकृति है, धर्म प्रकृति है, आपका स्वभाव है, लेकिन नैतिक आचरण में धर्म क्या है और किस किस का क्या क्या धर्म है और कौन सा धर्म सर्वाधिक धर्म। महाभारत इस मामले में बहुत गहरी इंसाइट देता है और सही इंसाइट। उसी उपदेश में जिसकी चर्चा में कर रहा था भीष्म को दिए जा रहे उपदेश में सवाल है कि राजा काल का कारण है या काल से राजा बनता है। कहते हैं राजा काल से कारण, इसी को आजकल हम लोग अपने बोलचाल के मुहावरे में जानते हैं यथा राजा तथा। इसलिए राजधर्म का पालन, राजा का नैतिक होना, राजा का अपने कुछ मूल मूलभूत नैतिक मूल्यों पर अडिग रहना, ये राजधर्म की होगी। क्योंकि जैसा राजा होगा वैसा लोग, और स्वाभाविक राजा के मुहावरे को अगर हटा दे लोकतंत्र के मुहावरे को सामने रखें या आधुनिक गैर लोकतांत्रिक समाजों के भी मुहावरे को सामने रखें, तो जैसा आपका पॉलिटिकल सिस्टम होगा उसके अनुकूल व्यवहार करने को आप धीरे धीरे विवश कर दिए। अभी जिक्र किया गया मेरे उपन्यास नाकोहस का, तो नाकोहस शब्द आपको किसी भाषा में नहीं मिलेगा क्योंकि मेरा गांव ये एक एक्रोनिम नेशनल कमीशन ऑफ हर्ट्स एंड इंजरीज। तो उसमें एक फैंटेसी की गई है रवि भाई के अपने देश में या किसी भी देश में एक आहत भावनाओं का राष्ट्रीय आयोग गठित हो चुका है और बुद्धिजीवी जिनको जाने अनजाने बेचारे विवश होते हैं भावनाएं आहत करने के लिए, क्योंकि बुद्धिजीवी हैं तो ऐसी बातें करेंगे जो आपके संस्कारों आपकी मान्यताओं के विरुद्ध जा सकती हैं। तो बजाय इसके कि एक दूसरे को लोग मारते फिरें और मेरी भावना आहत हो तो आप मुझे पीते हैं, आपकी भावना आहत हो तो कोई और पीते हैं, वो व्यवस्था ये की गई है कि एक नेशनल कमीशन ऑफ हर्ट सेंटीमेंट्स है वो सबका सबकी खबर देता है। तो अगर आप एक ऐसा माहौल क्रिएट कर दें जिसमें विवेक की बात करना, किसी भी तरह के विश्लेषण की बात करना अपराध हो जाए, तो धीरे धीरे आप एक भूख समाज में बदल। अगर आप एक ऐसा माहौल रच दें जिसमें आक्रामकता और हिंसा को महिमामंडित किया जाए, तो धीरे धीरे आप एक हिंसक समाज में बदल। इसलिए उन्होंने कहा कि राजा काल से, और उसी के साथ ये कहा कि जैसे हाथी के पांव में सबका पांव समा जाता है, वैसे राजधर्म में सारे धर्म समा जाने का अभिप्राय यह है कि राजा अगर स्वयं धर्म का पालन करेगा तो अन्यों से अन्यों के धर्मों का भी पालन करवा सकेगा। मित्रों, ये ध्यान देने की बात है, और ये प्रसंग मुझे याद आ रहा है जवाहरलाल नेहरू की पुस्तक डिस्कवरी ऑफ इंडिया से। जवाहरलाल नेहरू ने डिस्कवरी ऑफ इंडिया में जो फ्रेज है और जो अभी भी हम जिसका इस्तेमाल करते हैं लॉ एंड ऑर्डर, जिसको हिंदी में कानून और व्यवस्था कहते हैं, तो जवाहरलाल जी ने उस पुस्तक में लिखा है कि ये जो आजकल हम जिस शब्दावली का उपयोग करते हैं लॉ एंड ऑर्डर, याद आ गया कि बाल मरने के मेरे तेरा पयाम आया तो क्या तो नहीं करा था दोस्तों कि जवाहरलाल जी याद करते हैं कि कल्हण की राजकरण में एक अभिव्यक्ति है, एक एक्सप्रेशन है, धर्म और अभय। तो अगर राजा धर्म का पालन करेगा और समाज में धर्म का पालन होगा तो अभय, तो बिना अभय के धर्म नहीं हो सकता और बिना धर्म के अभय। तो धर्म और अभय, कल्हण जो बात कर रहे हैं वो इसी चिंतन परंपरा का स्वाभाविक विकास है कि राजा काल से कारण और राजधर्म एक ऐसा हाथी का पांव है जिसमें बाकी सब धर्म समा जाते हैं। तो इसीलिए धर्म और अभय ये ज्यादा महत्वपूर्ण है, कानून और व्यवस्था से ज्यादा इवोकेटिव एक्सप्रेशन है जवाहरलाल जी के शब्दों में धर्म एंड अभय। तो यूनिवर्सल धर्म क्या है, यानी जो राजा का भी हो, प्रजा का भी हो, सबका हो, तो जाहिर है वो हम सब जानते हैं, सूची गिनाई गई है, सत्य, अहिंसा, अस्ते आदि आदि, सदव्यवहार करना, सबसे करुणा सम्मत व्यवहार करना, ये सब हम जानते हैं, इसलिए उसमें मैं नहीं जाऊंगा। लेकिन मूलभूत प्रतिमान और यहां फिर आप ध्यान, इस ध्यान से महाभारत अद्भुत अद्भुत पुस्तक, मूलभूत प्रतिमान क्या है किसी भी चीज को,
भीष्म दो टूक कहते हैं, वहम ब्रह्मम तदिदम ब्रह्मीम नहि मानुषास्पृष्टा इति। मैं तुमसे एक बहुत बुनियादी सच्चाई कह रहा हूं, और आप ध्यान दें कि संस्कृत में यहां सत्य शब्द का प्रयोग नहीं किया जा रहा है, ब्रह्म शब्द का, लगभग उसी तरह जैसे हक हक यानी दट और हक यानी कौ, तो उसी तरह मैं तुमसे बहुत गहरा ब्रह्म कह रहा हूं, बहुत गहरा ज्ञान कह रहा हूं, गहरा सत्य कह रहा हूं कि मनुष्य से श्रेष्ठ कुछ है और मनुष्य की अपेक्षा में ही धर्मों का निर्णय होना चाहिए। ये सारी चीजें हम इन सब चीजों को उद्धृत करते रहते हैं रोजमर्रा की बातों में, और कई बार प्रसंग बाहे उद्धरण से बात बनती है। तो ये सब चीजें अगर आप उस पूरे प्रसंग में पढ़े, उस पूरे विवाद में पढ़े, उस संवाद में पढ़े जिसमें ये सब बातें कही गई, और उस संवाद को भी पूरे ग्रंथ के संदर्भ में पढ़े, लगभग 1,00,000 श्लोकों के संदर्भ में पढ़े, तब उसका वास्तविक अर्थ और तात्पर्य स्पष्ट होता है। तो सबसे बड़ा सत्य मनुष्य है, सबसे ऊंची मनुष्य की अस्थि है, उससे ऊंचा कुछ नहीं। उसी के आधार पर, उसी पैमाने पर आपको धर्म को जांचना चाहिए। हमारा आरंभ होता है मित्रों एक विचित्र घटना से। एक रोरू नाम के ऋषि है, प्रतीज के पुत्र है वो, और प्रेमवरा नाम की एक युवती से उनका विवाह होता है, और वो उसे बेहद प्रेम करता है। प्रेमवरा को एक सांप डस देता है किसी समय और उसकी मृत्यु हो जाती है। तो रोरू भारी विलाप करते हैं और स्वयं मरने के लिए प्रस्तुत, तो चूंकि ऋषि हैं और तपस्वी हैं तो देवता प्रकट होते हैं और यम उनसे कहते हैं, और इतिहास से आप देखते हैं तो रूह का चरित्र अपने आप में एक बहुत रोचक चरित्र है। यम उनसे कहते हैं कि अगर तुम अपनी आयु का आधा हिस्सा प्रमद बड़ा को दो तो ये जीत, यानी मान लीजिए कि प्रमद बड़ा अगर 22 साल की उम्र में मर गई है और तुम्हारी उम्र ने 100 साल नियत की है, तो तुम ये मान लो कि 50 साल की उम्र में मर जाओगे तो तुम्हारे बाकी बचे हुए जो वर्ष हैं वो प्रमद, और रुरु इस तरह अपनी आधी जिंदगी देकर तक प्रमद बड़ा को बचा। तो बहुत रोचक बात है कि अपन इस देश में श्रवण कुमार की कहानी हजारों बार सुनते पढ़ते हैं, सावित्री की कथा हजारों बार सुनते पढ़ते हैं, रुरु का नाम भी कोई नहीं, क्योंकि शायद पति के जीवन को बचाने के लिए परवाह चौथ करना केवल स्त्रियों की जिम्मेदारी होनी चाहिए, पत्नी के जीवन को बचाने के लिए अपना आधा जीवन देना कोई खास जरूरी नहीं, इसलिए शायद हम लोगों को याद नहीं कर। तो रुरू प्रमदा जीवित हो जाती है, लेकिन रुरू को बहुत गहरा क्रोध है, और वहां फिर आप देखें ये बात आज तक प्रासंगिक है। रुरू प्रण कर लेते हैं कि मैं हर सांप को मार दे, सारे सर्प वंश का विनाश कर दे, यानी एक व्यक्ति के अपराध को वो पूरे समुदाय पर, पूरी उस सामाजिक पहचान पर ट्रांसफर करते और डंडा लेकर निकल पड़ते और हर सांप को मार देते। तो एक विश्वहीन सर्प जो होता है गुंडो जिसे कहते हैं, उसे जब मारने पर आमादा हो जाते हैं तो कहता है कि मैंने क्या अपराध किया है, जरूर कहते हैं अपराध करने की जरूरत नहीं है, तुम सांप हो इतने ही पापा इसलिए तो मार डालना। मित्रों कुछ वर्ष पहले मैं ऑस्विट्स गया था पोलैंड, आप सब जानते हैं ऑस्विट्स जीवज को रखने के लिए जो कंसंट्रेशन कैंप बनाए गए थे, तो वहाँ हमने अद्भुत चीज़ देखी और भी लोग रखे जाते थे और वो सारे डॉक्यूमेंट रिकॉर्ड वगैरह वहाँ एग्जिबिट किए गए। तो मान लीजिए किसी को लाकर रखा गया तो उस पर अपराध या उसके अपराध के कॉलम में लिखा हुआ है चोर डकैत होमोसेक्सुअल, जीव के कॉलम में कोई अपराध नहीं, क्योंकि जीव होना ही अपराध, आगे कुछ लिख नहीं देना, जीव होना ही इस बात के लिए पर्याप्त है कि आपको समाप्त कर दिया, पहले जमकर आपसे काम कराया जाए, आपकी देह का जितना अधिकतम संभव है उतना शोषण किया जाए और उसके बाद आपको गैस चैम्बर में धकेल, कोई अपराध देखने के लिए। तो रुरु कुछ कुछ उसी तरह का व्यवहार कर रहे हैं, और तब वो डंडो उनसे कहते हैं कि तुम ब्राह्मण ज्ञानी हो तपस्वी श्रेष्ठ व्यक्ति, क्या तुम इतना नहीं जानते
कि अहिंसा ही परम धर्म, अहिंसा परमो धर्म। चक्रा जाते क्या सो इस बार अहिंसा परमो तो रुनु कहते हैं कि जाओ अपने पिता से पूछो, वो समझाते। रुनु आते हैं पिता के पास, प्रतीक्ष के पास, और प्रतीक्ष पूरी महाभारत की कथाओं को सुना, और इस तरह महाभारत चलता है। यानी महाभारत का समूचा आख्यान, महाभारत की सारी कथा इस मूल कथन का दृष्टांत है, जैसे कि अहिंसा परम धर्म। केवल आरंभ में ही नहीं, अंत में भी, और वो भी बहुत मार्मिक प्रसंग है कि अंत में जब कृष्ण वापस जाने लगते हैं द्वारका, तो अर्जुन कहते हैं कि आपने गीता का जो उपदेश दिया था वो मैं भूल गई, उसे जरा दोहरा दीजिए। तो कृष्ण पहले तो बहुत क्रुद्ध होते तो खैर, लेकिन फिर वो थोड़ा सा कुछ कहते हैं, बताते हैं, उसको अनुगीता के नाम से जाना, गीता आफ्टर गीता। और उसमें ब्रह्मा जी के मुंह से एक बात कहलवाई गई है, और वो अद्भुत कथन है। ब्रह्मा जी कहते हैं उस अनुगीता में, ब्रह्म जी के द्वारा दिए जा रहे उपदेश में, अहिंसा परमो धर्मा, हिंसा चा अधर्म लक्षणा, प्रकाश लक्षणा देवा मनुष्या परम। अहिंसा परम धर्म है, हिंसा अधर्म का लक्षण है। मनुष्य जो है वो कर्म से पहचाने जाते हैं, और देवता प्रकाश से पहचाने। तो जो रोचक सवाल है, जो हम सबके मन में आता है और आना ही चाहिए, ये अद्भुत स्थिति है। एक ग्रंथ है जो एक महाभयानक युद्ध का वर्णन, ऐसे युद्ध का वर्णन है कि कहा जाता है कि उसके बाद भारतवर्ष को नहीं राज मिला। एक ऐसे युद्ध का वर्णन है जिसमें लाखों करोड़ों लोग, उसको जाहिर है कि अतिशयोक्ति है, रूपक है, लेकिन जिसमें बहुत बड़े पैमाने पर जनहानि हुई, नरसंहार हुआ, और कितनी क्रूरता के साथ युद्ध लड़ा गया, इसके चित्रों को आपको महाभारत के अंतिम पर्वों में खुद पुस्तक में मिल जाएंगे, खासकर स्त्री पर्व में और अन्य पर्वों में। ऐसे युद्ध का वर्णन करने वाला ग्रंथ आरंभ होता है अहिंसा पर्व से, और उसका अंत होता है अहिंसा। ये क्या पर्व? मैं इस पर अभी विस्तार से बात करने का समय नहीं है, और खुद मुझे सोचना ही होगा इस पर, लेकिन इससे एक बात बहुत स्पष्ट है कि अहिंसा, बल्कि कहना चाहिए हिंसा और जो कुछ हो, इसी विवाद को हल करने का उचित माध्यम। वायलेंस इज नॉट एन एप्रोप्रिएट मीन्स ऑफ कॉन्फ्लिक्ट। कोई भी कॉन्फ्लिक्ट हो, व्यक्तिगत हो, पारिवारिक हो, सामाजिक हो, राष्ट्रों के बीच में हो, वायलेंस इज एक्चुअली नॉट एन एप्रोप्रिएट मीन्स ऑफ कॉन्फ्लिक्ट। इतना कोई सोच, अहिंसा परमो धर्म का इतना कोई सोच। और आप ध्यान दें कि दोनों ही जगह ये वक्तव्य अहिंसा परमो धर्म स्मरण करते हुए, क्योंकि महाभारत की घटना तो घट चुकी है, वो युद्ध तो हो चुका है, उस युद्ध का स्मरण करते हुए प्रतीक्ष अपने पुत्र को बताते हैं। और घटना घट जाने के बाद अर्जुन चूंकि गीता का उपदेश भूल गए हैं, तो उस उपदेश को दोहराते हुए गीता के अंतर्गत ब्रह्मा के द्वारा ये बात कही है। यानी आरंभ और अंत दोनों जगह इस उपदेश का होना, इस कथन का होना, अगेन पुनः इस बात को रेखांकित करता है, एक जातीय स्मृति के तौर पर महाभारत इस वक्तव्य को सुरक्षित रखना चाहता है, हिंसा से झगड़े नहीं सुनते, अहिंसा से ही रास्ता निकलेगा। अहिंसा इस अर्थ में परम धर्म है, और इसलिए मनुष्य के अस्तित्व के लिए आइंस्टीन के नाम से प्रसिद्ध है वो वाक्य, इसीलिए उनसे पूछा कि साहब तीसरा महायुद्ध कैसे लड़ा जाएगा, तो कहते हैं मुझे नहीं पता कि वास्तव में ऐसा हुआ है, लेकिन एपोक्रिफल स्टोरी है कि आइंस्टीन ने कहा कि मैं तीसरे महायुद्ध के बारे में नहीं जानता, चौथे के बारे में बताइए, चौथा कैसे लड़ा जाएगा वो पत्थरों से, क्योंकि अगर तीसरा महायुद्ध हुआ तो सब कुछ हम प्रिमिटिव एज में पहुंच जाएंगे, और फिर चौथा महायुद्ध लड़ने पर अगर मुतारू हो ही गए पत्थरों से। तो युद्ध जो है, हिंसा जो है, वो किसी चीज का स्थायी समाधान है। अंत में दोस्तों एक बात मैं कहना चाहता हूं, हम लोग आज ही नहीं, हमेशा से, और आजकल बहुत ज्यादा, क्योंकि आजकल के समय की एक बड़ी विशेषता यह है कि पढ़ने ही नहीं, सोचने या कोई भी बात करने में
अटेंशन स्पान हमारा बहुत कम। आसपास चीजें इतनी रोचक हैं, इतनी दिलचस्प हैं कि किसी चीज में 15 सेकंड से अधिक ध्यान लगता है। ये जिसके बारे में कहा गया कि इसको मूक अवस्था में रखिए, ये आप सहायक यंत्र है और एक तरह की मुसीबत भी है। लगभग 2400 घंटे आप इसे साथ रखते हैं, आप कोई चीज पढ़ने भी बैठे हैं। अभी मेरे व्याख्यान देते देते चूहे साइलेंट पर इसके आपको नहीं मालूम है, 6-7 बार टेक्निक कर चुका। तो मैं पढ़ने बैठूं, सोचने बैठूं, तो ये इसके जरिए सोशल मीडिया, फेसबुक, ट्विटर, झगड़े, रोचक बातें, अटेंशन स्पैन बहुत कम, किसी चीज पर ध्यान नहीं देना चाहते हम 15 सेकंड से। लेकिन जीवन की चुनौतियां भी बहुत जटिल है, तो हम सबको खोज रहती है सूत्रों की, फॉर्मूलों की, सबको खोज रहती है कि कुछ ऐसा मिल जाए कि जो एक कुंजी हो या दो चार कुंजियां हो जिससे सारे रह सकते। सॉरी टू डिसअपॉइंट यू माय डियर फ्रेंड्स, महाभारत ऐसी कोई कुंजी देने से सब चिल्ला। आप सुभाषित खोज सकते हैं महाभारत, हजारों सुभाषित आपको मिल जाएंगे महाभारत, लेकिन आपके अपने निजी जीवन में जो नैतिक संकट आते हैं उनके लिए कोई बना बनाया फॉर्मूला, कोई मंत्र, कोई जादू महाभारत आपको अगर देता है तो वही मनुष्य श्रेष्ठ कुछ नहीं, अगर देता है तो वही कि किसी भी काम को लेकर मन में नैतिक संकट हो तो जिस सबसे कमजोर और गरीब आदमी को तुमने देखा है उसका चेहरा याद। अगर तुम्हारा काम उसके हित में है तो नैतिक है, उसके अहित में है तो अनैतिक है। इसके आगे फैसला आपको। भगवान कृष्ण गीता का सारा उपदेश देने के बाद अंत में यही कहते हैं कि तो मैंने तुम्हें ये सारा गोपनीय स्वास्थ्य सब विस्तार बता दिया, कर्म योग, भक्ति योग, ज्ञान योग सब वर्णन कर दिया, शांति योग। अब यथेच्छसी तथा जो तुम्हें उचित लगे उसको। महाभारत भक्ति के नाम पर, धर्म के नाम पर, किसी भी नाम पर आपको नैतिक जिम्मेदारी से भागने की छूट। मैंने जैसे आपसे कहा कि इवन गॉड कैन नॉट एस्केप द कर्स ऑफ हिस्ट्री एंड कर्स ऑफ मॉरल रेस्पॉन्सिबिलिटी। यदुवंश का विनाश कैसे हुआ उसका काम सच। और दूसरी ओर कृष्ण दो टू गांधारी से कहते हैं कि केवल मेरी नहीं, नैतिक पतन की या नैतिक विघटन जो हमने देखा, युद्ध जो हमने देखा, उसकी जिम्मेदारी आपकी। इसलिए दोस्तों बहुत आभार आप लोगों का, इतनी देर आपने मेरी ये बातें सुनी, बहुत आभार एक बार फिर से आयोजकों का। और अंत में मैं केवल ये कहना चाहता हूँ, और ये बात महाभारत में भी बार बार कही, जब भीष्म युधिष्ठिर को उपदेश देते तो कहते हैं कि सब मैंने तुम्हें बता दिया, अब इसके बाद तुम्हें विवेचन अपनी बुद्धि से करें, इसी से करते वनवास के दौरान युधिष्ठिर जब हैं तो वो व्यास उनसे मिलने आते हैं और कुछ देर के लिए गोपनीय बैठक करते हैं उनके साथ। उसके बाद युधिष्ठिर का आत्मविश्वास बहुत बढ़ा हुआ है और वो बाकी भाइयों से और द्रौपदी से कहते हैं कि अब हम अपराजेय हैं क्योंकि व्यास ने मुझे प्रतिस्मृति की विद्या सिखा। मैं मनुष्य मनुष्य इसलिए है कि वो केवल अपने अनुभव से नहीं सीखता, मनुष्य दूसरे के अनुभवों की स्मृति से। आग में हाथ डालने से हाथ जल जाएगा ये सीखने के लिए मुझे आग में हाथ डालने की जरूरत नहीं, और अगर है तो फिर मेरी मनुष्यता कुछ अभी प्रॉपर्ली डेवलप नहीं है। और जहर खा लेने से मैं मर जाऊंगा, इसके लिए जहर खाके प्रयोग करने की जरूरत नहीं। आप दूसरे के अनुभव से सीखिए, दूसरे की स्मृति, दूसरे के अनुभवों की स्मृति से भी आप व्यक्तिगत सामाजिक व्यापक। और इसलिए अंततः महाभारत आपके सामने बहुत सारी स्थितियां रखता है, बहुत से सूत्र देता है, लेकिन उनका आप क्या करते हैं ये आप पर निर्भर है। संस्कृत का ये बड़ा मार्मिक और बड़ा रोचक सुभाषित है, यस्य नास्ति स्वयं प्रज्ञा शास्त्रम तस्य करोति किम्। लोचनाभ्याम विहीनस्य दर्पणं किं करिष्यति। जिसके पास अपनी स्वयं की प्रज्ञा नहीं है शास्त्र उसका क्या बिगाड़ सकता है। ठीक उसी तरह जैसे किसी नेत्रहीन व्यक्ति का दर्पण क्या कर देगा,
दर्पण है सामने, बहुत उत्तम कोटि का दर्पण है, लेकिन अगर मेरे नेत्रों में ज्योति नहीं है तो दर्पण मेरे किस काम का। दुनिया भर के स्वास्थ्य आपके सामने है, लेकिन अगर स्वयं आप अपने विवेक का प्रयोग नहीं करना चाहते, अपने खुद के विवेचन का प्रयोग नहीं करना चाहते, तो स्वास्थ्य क्या है। तो इसलिए अंततः तो आपको तय करना है और आपको सब कुछ को ध्यान में रखते तय करना है। इस उलझन से, इस विचित्र स्थिति से आपको खुद को जूझना है कि इतने भयानक युद्ध का इतने विस्तार से, इतने भयानक ढंग से वर्णन करने वाला महाकाव्य क्यों आरंभ इस बात से होता है और अंत इस बात से होता है कि अहिंसा पर होता है। इस पर हम सबको सोचना। बहुत धन्यवाद। दो पुस्तकों का उल्लेख करूंगा, एक है युगांत हीरावती करके, जिसमें महाभारत के प्रत्येक चरित्र के विषय में लिखा है। दूसरा है बुद्धदेव बसु का, इसका गुजराती अनुवाद अनिलाबाई दलाल ने किया है। महाभारत एक आधुनिक दृष्टिकोण। हीरावती जी निरीश्वरवादी थी, बड़ी विदुषी थी। वैसे लाखों लोग यात्रा में जाते थे तो उनके साथ भी चलती थी, लेकिन निरीश्वरवादी थी। तो उनका युगांत के अंत में ये कहना है कि महाभारत काल के बाद जो भक्ति काल आया उसने मेरी जिज्ञासा को नष्ट कर दिया, उनकी रुचि नहीं थी। श्रीमद् भागवत और बड़े महान ग्रंथ हैं हम जानते हैं, लेकिन महाभारत तक उन्होंने बात की और हर एक चरित्र का जो विश्लेषण किया है। एक तो विवादास्पद हुआ कि महाप्रस्थान में सब गिरते हैं, द्रौपदी सबसे पहले गिर जाती है, तो भीम आते हैं उसके पास लौट कर, और तब द्रौपदी कहती है कि अगले जन्म में तुम बड़ा भाई होना, युधिष्ठिर है ना बड़ा, तुम बड़े भाई होना ताकि सबका ख्याल तुम रखोगे। ये बड़ी गंभीर फरियाद है। लेकिन बुद्धदेव बसु ने महाभारत का नायक कौन यह प्रश्न उठाया और सभी प्रमुख चरित्रों की चर्चा करने के बाद यह सिद्ध किया है कि युधिष्ठिर ही महाभारत के नायक। जिज्ञासा संतुष्ट करने के लिए आप ये पढ़िए, इसकी प्रतियां है हमारे यहाँ, आप बिना खरीद करके मुफ्त में भी ले जा सकते हैं। जनपद भाई आप प्रकाश भाई सर पढ़ी प्रकाश भाई किसी साहित्यकार ने बहुत लिखा हो महाभारत पर, तो इनमें उमाशंकर जी हैं, कविताएं तो लिखी ही हैं, लेख भी लिखे हैं। महाभारत एक धर्म काव्य है, तो भी लिखे। महाभारत पर कई प्रश्नों के उत्तर दिए हैं, उसमें इन्होंने दुर्योधन के चरित्र को अन्याय न हो ये कहा है। चरित्र चित्रण की दृष्टि से व्यास ने दुर्योधन को किस तरह से प्रस्तुत किया है इसकी इन्होंने बात की है। प्राचीना के जो दीर्घ काव्य हैं, तो युधिष्ठिर तो अग्रवाल ने जो कहा वही, ओहो महा उद्यम युद्ध नो आ अंते जेने जीवगु मात्र रोवा। ये जो महाउद्यम है युद्ध का, इसके अंत में सबको रोना है। और एक धर्मी भारती, इन्होंने अंधारी नाटक बहुत खेला था, पर इसमें अंत में गांधारी शाप देती है, तब श्री कृष्ण कहते हैं कि शाप मुझे स्वीकार्य है माता। और ये स्पष्टता भी करते हैं कि युद्ध में जब एक एक सैनिक मरा तब मैं भी मरा था उसके साथ।
बहुत सुंदर प्रस्तुत ये जो अंधा युग आया ये दोबारा न आए इसका संदेश जो अग्रवाल जी ने कहा अहिंसा की बात करते दर्शक कहते हैं कि महाभारत रामायण ने आर्यों को हिंदू बनाया और ये तो बुद्ध और महावीर की बात करते हैं तो दोनों ने अहिंसा का संदेश दिया और इस देश की संस्कृति जो बनी है ये सब के कारण बनी है। तो आपने बहुत अच्छा विषय चुना हिंदी में तो हजारी प्रसाद जी ने भी एक छोटी पुस्तक लिखी महाभारत का काव्यार्थ विद्यानिवास जी ने तो बहुत लिखा है अजय प्रसाद जी ने भी बार-बार कहा है। तो सभी भारतीय भाषाओं में ये जो हमारे महाकाव्य हैं रामायण महाभारत इन दिनों सब श्रीमद् भागवत के प्रति अधिक आकर्षित है। बड़ा प्यारा ग्रंथ है और सूरदास ने तो चमत्कार कर दिया श्रीमद् भागवत के कथन को लेकर जो गीत लिखे उसमें भी जो ब्रह्मद गीत सार है गोपियों का विरह गोपी गीत श्री कृष्ण के प्रति गोपियों का प्रेम आसक्ति नहीं प्रेम तो उसमें संदेश है कि प्रेम वही है जो आसक्ति से मुक्त हो और गीता में भी यही कहा है अनासक्त कर्मयोग की बात। तो महाभारत का सर्वोत्तम प्रकरण कौन सा है गीता वाला श्रीमद् भगवत क्या इतने संक्षेप में क्या कहा है और इतनी सरल संस्कृत है आप संस्कृत न जानते हो तो भी आप समझ सकते हैं और प्रत्येक अध्याय में आगे बढ़ते हैं और अंत में अर्जुन सहमत होते हैं करिष्ये वचनं तव। तो मां शंकर कहते थे कि तीन शब्दों में तीन योग आ गए करिष्ये यानी कर्मयोग वचन यानी ज्ञान योग तव भक्ति करिष्ये वचनं तव ये अर्जुन ने स्वीकार किया। पर अर्जुन जैसा चरित्र इस देश के साहित्य को जो मिला है किसी जेट ने कहा है कि ऐसा चरित्र जगत के साहित्य में नहीं इतना मृदु इतना रुजु जो प्रश्न करता है। ये तो सभी यानी युधिष्ठिर के बारे में तो आप अवश्य पढ़िए इरावती की पुस्तक युगांत भी अवश्य पढ़िए और जो गुजराती में नाटक और काव्य और समीक्षा लेख लिखे गए हैं वो तो आप पढ़ चुके होंगे लेकिन अग्रवाल जी आए तो इन्होंने हमारा ध्यान आकर्षित किया। वो जरा जल्दबाजी में बोलते थे धीरे धीरे बोलते तो एक एक शब्द आप आसानी से याद कर लेते समझते तो थे लेकिन याद भी हो जाता लेकिन अब लिखेंगे पुस्तक वचन तो दे दिया है कसौटी है आपके हम तो आपको कबीर के कारण जानते हैं गुजराती साहित्य परिषद और साहित्य अकादमी दिल्ली के संत अवधान में जामनगर में हमने गोष्ठी की थी कबीर पर आप पधारे थे उसने हमारे छात्रों से हमने कहा कि अंत्याक्षर खेलो लेकिन कबीर की पंक्तियां ही होनी चाहिए और किसी के नहीं सब कबीर की पंक्तियां बोलते थे इतने प्रचलित हैं कबीर इतने बड़े गायक हुए हैं कबीर। तो बहन जी वो बैठी है ना क्या नाम है इसका अनीता आपकी कहानी है बहुत अच्छा गया समझदारी से गया। एक पात्र अभिनय भी कई लोगों ने किया कबीर को गाते गाते प्रस्तुत करते साधो ये मुर्दों का काम कौन कर सकता है साधो ये मुर्दों का काम कबीर कर सकते हैं
कबीरा खड़ा बजाने के लिए लुका के हाथ, लुका के अंदर जलती हुई लकड़ी, कबीरा खड़ा बाजार में लिए लुका के हाथ, जो घर जा रहे आप ना चले हमारे साथ, जो अपना घर जलाने की हिम्मत रखता वो हमारे साथ चले। फिर घर जलाने के बाद वो सामान्य भक्ति नहीं है, ये ज्ञान है, ये तत्व ज्ञान है जो भारत का, भारत के चिंतन का शिखर है। तो ये तो अच्छा हुआ कि आपको बुलाया, और किसी ने बताया था कि पुरुषोत्तम है, इन्होंने खुद ही खोजा। वाह, रमजान भाई इतिहास के अध्यापक थे और सब छोड़ा, जो जो मौके थे वो मौके जाने दिए और जो ठीक लगा वो किया इन्होंने। लेकिन नेहरू जी के प्रति बहुत प्रीति थी। नेहरू का निधन हुआ, प्रकाश भाई तब मुझे, मैं घर पर था तो रेडियो सुना और मैं गया रामलाल भाई के पास और बताया, इतना गहरा सदमा उनको पहुंचा। नेहरू जी, इंदिरा जी सबके प्रति उनका एक विश्वास था। हर देश में अधिकांश लोग नेहरू जी को याद करने का टालते हैं और हमें गुस्सा आता है कि क्या आप क्या बात करते हैं। नेहरू को छोड़कर आप अपना इतिहास, अपने संस्कार कैसे याद करेंगे। तो ऐसे लोग रामलाल भाई जैसे जो नेहरू को समझते थे, चाहते थे, क्या क्या लिखा है। तो मंदा बहन विद्यापीठ में ट्रस्टी रही, वो भूतकाल भी अच्छा है। प्रकाश भाई भी आप बनी हैं, अमीर बहन आप ट्रस्टी नहीं हो जाइए, आपके पास पैसे हैं और पूरे पति। तो ये आप संस्था अच्छी चलाती हैं, उषा बहन के आप ये आपके यहाँ बैठते हैं, अच्छा किया, इसीलिए आज आप यहाँ आए हैं, ऐसा नहीं है हमको सुनने के लिए आए हो, ऐसा नहीं। लेकिन जो लिखा है अग्रवाल जी ने बहुत लिखा है, और शुरू में तो हम जानते थे ये मार्क्सवादी है ऐसा मानकर हम जानते थे, शायद वो गलत नहीं होगा, लेकिन जलवादी तो रहे हैं, आज भी हैं। लेकिन विषय वैविध्य बहुत है आपका। महाभारत से संतोष न हो तो श्रीमद् भागवत में भी आइए, देखिए क्या है। शुरुआत भागवत से करते हैं। सूर सूरदास से तो आप बच ही नहीं सकते। सूरदास, तुलसीदास, कबीर, मीराबाई कैसे कभी भारत में दिए हैं। और कबीर पर तो आपने बहुत अच्छा काम किया है, मुझे कबीर वाली पुस्तक भी दी है। छोटी पुस्तक तो लिखते ही नहीं आप सब। अच्छा है, और पुरस्कार आप देती तो मैं न लेता, लेकिन मैं ले रहा हूँ और इसके लिए आपको धन्यवाद देता हूँ। आप सब बड़े आदरणीय व्यक्ति हैं, सब विद्वान हैं, इतनी देर तक बैठे ध्यान से सुना, आप सबको धन्यवाद और प्रणाम। जब से अग्रवाल जी से बात हुई कि आप आइए इस मौके पे, उन्होंने विषय भेजा, तब से हम कई बार बात करते इसको कैसे और क्या होगा, और काफी इंतजारी से वेट कर रहे थे कि वो इस विषय को खोल के बोले। मुझे बहुत खुशी है कि आज वो तो मेरी कोई सुनता नहीं, वो किसकी नहीं सुनता और क्या नहीं सुनता, ये दोनों सवाल के जवाब उनके द्वारा मिले हैं। और महाभारत में एक नए ढंग से सोचने का एक प्रोत्साहन, एक बहाना उन्होंने दिया है, ये बहुत बड़ी बात है। और ये मेरे ख्याल से
काफी समय तक चलती रहेगी बातों में विचारों में और एक दूसरे के साथ संबंध में। भाई तो क्या कहना मुझे मालूम नहीं है, बचपन से देख रहे हैं और हमेशा बहुत ही अच्छी बात करते हैं। जो किताबों की उन्होंने बात की और उसके साथ उनसे बात किया वो सब बहुत ही रेलेवेंट और प्रस्तुत हम सब के लिए है। अंत में उन्होंने नेहरू जी को याद किया इसलिए मुझे भी नेहरू जी याद आए। हालांकि मेरे पिताजी का उनके साथ बहुत संबंध था लेकिन हमने बचपन में नेहरू जी का अनुभव किया है। बातें तो बहुत याद नहीं है क्योंकि मैं छोटी थी, क्या समझी क्या ना समझी कोई बातें नहीं है, लेकिन हम खेलते खेलते शाम को हमेशा नेहरू जी राष्ट्रपति भवन से आते थे और तीन मूर्ति भवन जाते थे। वो रास्ते पे हमारा घर था और शाम के समय उनके जाने के समय हम हमेशा बगीचे में खेलते होते थे। नेहरू इन वेरी भी चाहे कितना भी काम हो वो वहाँ पे अपना कार खड़ा करेंगे, कार में से उतरेंगे और सबके साथ दो मिनट बात करके वापस चले जाएंगे। लेकिन ये तो अपनापन था और एक इतने बड़े नेता था जो बच्चों के साथ मिलने का इनिशिएटिव था, वो इतना सबके मन पे असर कर गया था कि कई बार नेहरू सरदार की कॉन्ट्रोवर्सी पे बात होती रही। मेरे पिताजी का संबंध नेहरू जी से और इंदिरा जी से ज़्यादा था, फिर भी कुछ राजकीय घटनाएं ऐसी बनी कि वो इंदिरा जी को छोड़ के मुंडा जी के साथ, ये सब इतिहास हो गया। लेकिन हमारे मन में जो नेहरू जी के लिए भाव रहा वो हमेशा के लिए रहा और देश विदेश से नेता आते थे, गाड़ी में वो लोग जाते थे और वहाँ हम लाइन लगा के देखने के लिए खड़े रहते थे। लेकिन एक पूरा वातावरण जो था वो वातावरण मनुष्य की गरिमा को होता था और वो गरिमा इतनी मन में अंकित कर गई है कि दूसरे आदमियों में समाज में हमेशा ये ढूंढते रहते और ये शोध कहीं न कहीं ऐसे प्रवचनों में कहीं न कहीं ऐसी बातों में जाके अटकती है। तो मैं बहुत ही आभारी हूँ भारतीय समुदाय शिक्षण संघ की ओर से और हम सब हैदराबाद के नगरवासियों की ओर से कि आप यहाँ पे आए और बहुत ही नए विषय पे हमारे युवा लोगों से बहुत मजा की जो विषय की सूची है वो विषय की सूची में आपके विषय बिल्कुल भिन्न है और वो सब है। उसका जो संदेश है वो संदेश भिन्न नहीं है। अहिंसा परमो धर्म की जो बात है वो अहिंसा परमो धर्म की बात हम बचपन से लेते आए हैं। हिंसा का भी हिंसा के और 93 ईयर्स कम्प्लीट करने जा रहे हैं इस उम्र में वो आए और सुना तो सुना ये भी बहुत बड़ी बात है और आप सबका अंतर को बाबा आप सब नहीं होते ये बात नहीं होती और अहिंसा परमो धर्म का कार्य नहीं होता आप सब